हेलो दोस्तों, आज हमारे पास एक आईटेल का फ़ोन आया हुआ है। आप देख सकते हैं यहाँ पर इसका मॉडल नंबर तो मैंने भी ओपन किया इसको। इसका जो प्रॉब्लम है वो है सीसी का प्रॉब्लम है। सीसी इसको कनेक्ट नहीं हो रहा है। अभी मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ। तो आज हम इसमें देखेंगे कि सीसी कैसे रिमूव करना है, फिर इसको हम चेंज करना है। ठीक है, फिर बने रहिए हमारे इस वीडियो में। देखिए फ़ोन ऑन है, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ भी रिस्पांस नहीं है। तो चलिए हम इसको अभी ओपन करते हैं। देखिए आप ऊपर से निकालेंगे तो आराम से निकल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सीसी जो है इसका ख़राब हो चुका है। ठीक है, तो फिर हमें इसको भी चेंज करना है। चेंज करने से पहले आपको जो है ये जो स्ट्रिप है, बटन का जो स्ट्रिप है, इसको आपको निकाल लेना है, क्योंकि हीट करते जब अगर आप इसको नहीं निकालेंगे तो ये पूरा जो है जल जाएगा। इसको आप रिमूव कर लें। उसके बाद जो है सीसी आप निकालें, फिर डाल दें। उसके बाद फिर आप डाल सकते हैं। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको इस तरह से रखना है, और हो सके तो आप इस पर कोई वेट वाली चीज़ आप रख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैं भी आपको बताता हूँ। ठीक है, तो हमने इसको यहाँ पर रखा है और इसको हमें हीट करना है। तो उसके बाद आपको एक ट्वीज़र लेना है। ठीक है, ट्वीज़र और सीसी आपको तैयार रखना है, या फिर आप पहले ही सीसी को रिमूव कर सकते हैं। हीटर हमारा जो है यहाँ पर चालू है, ये ऑटोमेटिक हीटर है, जैसे कि आप देख सकते हैं। जैसे हम इसको उठाएंगे तो ये स्टार्ट हो जाएगा, फिर रखेंगे फिर ये बंद हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए अभी हम इसको रिमूव करते हैं। कौन कॉल आ रहा है।